हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू लिटिल किचन। मैं शमीम पटेल। आज मैं बनाऊंगी चिकन मैगी पिज़्ज़ा। इसे बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो नोट कर लें। 150 ग्राम्स बोनलेस चिकन छोटे पीसीस में काट लें। 1 टीस्पून लहसुन पेस्ट, 1 टीस्पून तंदूरी मसाला, 1 टीस्पून रेड चिली सॉस, 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर, 1 स्मॉल ऑनियन स्क्वायर पीसीस में कटी हुई, हाफ ग्रीन कैप्सिकम स्क्वायर पीसीस में कटा हुआ, हाफ रेड कैप्सिकम स्क्वायर पीसीस में कटा हुआ, 1 टेबल स्पून ब्लैक ऑलिव, 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर पानी में मिक्स किया हुआ, 1 टीस्पून ओरेगानो, 1 टीस्पून चाट मसाला, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स, 1 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर, 1 टेबल स्पून शेजवान सॉस, 1 टेबल स्पून पिज़्ज़ा पास्ता सॉस, 1 टेबल स्पून टोमेटो केचप, हाफ कप मोज़रेला चीज़, 2 स्लाइस चीज़, 2 पैकेट मैगी, 1½ ग्लास पानी, नमक स्वाद अनुसार। सबसे पहले हम चिकन की मैरिनेशन कर लेंगे। चिकन में लहसुन पेस्ट, तंदूरी मसाला, रेड चिली सॉस, नमक, कॉर्नफ्लोर, इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से चिकन में मैरिनेट कर लेंगे और चिकन को डीप फ्राई कर लेंगे। चुटकी येलो फूड कलर ऐड करेंगे, ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहें तो ना डालें। अब हम चिकन के पीसेस को डीप फ्राई कर लेंगे। ये हमारे चिकन के पीसेस फ्राई हो गए हैं, अब हम इन्हें निकाल लेंगे। अब हम मैगी बना लेंगे। एक पैन में मैगी डालें, मैगी मसाला डालें, पानी डालेंगे, उसे थोड़ी देर पकाएंगे। ये हमारी मैगी आधी पक चुकी है। अब हम इसमें पानी में मिक्स किया हुआ कॉर्नफ्लोर डालेंगे और इसे पकाएंगे जब तक कि पानी सूख ना जाए। ये हमारी मैगी पक चुकी है, इसका पानी भी सूख गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे। एक प्लेट में रैपिंग पेपर रखें, उसके ऊपर पकी हुई मैगी को पिज़्ज़ा के राउंड शेप में फैला दें। इस तरह से राउंड शेप में मैगी को फैला दें। इसके ऊपर दूसरा रैपिंग पेपर रखें और इसे फ्रीज में 15 मिनट के लिए सेट करें। हम पिज़्ज़ा की सॉस मिक्स कर लेंगे। शेजवान सॉस, पिज़्ज़ा पास्ता सॉस, टोमेटो सॉस, इन तीनों को एक बाउल में अच्छे से मिक्स कर लें। ये हमारी मैगी फ्रीज में सेट हो चुकी है। अब हम इसकी रैपिंग निकालेंगे। ये अच्छे से फ्रीज में सेट होनी चाहिए, बिल्कुल भी गर्म नहीं होनी चाहिए। अब हम इसे शैलो फ्राई करेंगे। अब फ्राई पैन को गर्म करेंगे, इसे बटर से ग्रीस करेंगे और इसमें ये मैगी पिज़्ज़ा का बेस शैलो फ्राई करेंगे। इसे दोनों तरफ से शैलो फ्राई करना है। एक तरफ से शैलो फ्राई हो जाने पर इसे पलटकर दूसरी तरफ भी शैलो फ्राई करें। अब हम इसके ऊपर गार्निशिंग करेंगे। स्लाइस चीज़ रखेंगे। स्लाइस चीज़ को मैंने लंबी स्ट्रिप में काट लिया है। पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। ग्रीन कैप्सिकम रखेंगे, रेड कैप्सिकम रखेंगे, ऑनियन के पीसेस रखेंगे, ब्लैक पेपर पाउडर डालें, चाट मसाला डालें, ओरेगानो डालें, चिली फ्लेक्स डालें, चिकन के पीसेस रखें, मोज़रेला चीज़ डालें, ब्लैक ऑलिव डालें,
अब इसे ढककर चीज़ मेल्ट होने तक बेक करें। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा पिज़्ज़ा बेक हो गया है, इसका चीज़ भी मेल्ट हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। ये हमारा चिकन मैगी पिज़्ज़ा रेडी है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।